देखें दोस्तों, फिश पकड़ने का चारा बनाना है तो किस तरह से बनाना है। देखिए, केकड़ा को मरा हुआ केकड़ा को उसको अंदर पानी में डाल के उसके बाद हम फिश उसके चक्कर में खाने के लिए आते हैं तो उसी टाइम में जाल में आ जाते हैं। देखिए Tuh, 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 4